हेलो लेज़ी लेज़िकस। आज रेसिपी नंबर 5 में हम बनाने जा रहे हैं कुकम्बर की प्यूरी। कुकम्बर प्यूरी कह लो, कुकम्बर जूस कह लो, कुछ भी कहें। आपने जस्ट कुकम्बर जो है छिलकों के साथ ही बस अच्छे से वॉश कर लेना है। इनको छोटे छोटे पीस में कट कर लेना है, इसको ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करने के बाद आप इसको क्योंकि ना इसमें जो बच्चे के मुंह में ज़रा सा भी बीज भी आ जाता है ना, बच्चे उल्टी कर देते हैं, सारा निकाल देते हैं। इसलिए आपने जस्ट पानी देना है इसको। तो ये बहुत ही है ना हेल्दी रेसिपी है और बहुत ही इजी रेसिपी है। बच्चों को लाजमी ट्राई करें और फ्रूट्स वेजिटेबल्स सब चीज़ें बच्चों को ट्राई कराएं।